नज़ला बुखार से जल्दी राहत पाना चाहते हैं, आपका जुखाम पुराना है, सर्दी पुरानी है, जुखाम आपको काफी समय से है जो नहीं जा रहा है, तो इस औषधि का उपयोग कीजिए। इस औषधि का प्रयोग कीजिए। आपका जुखाम, नज़ला, बुखार कितना भी पुराना है, सब 3 दिन के अंदर ठीक हो जाएगा। दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप दोस्तों? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे और आपका स्वास्थ्य भी बहुत अच्छा होगा। दोस्तों, जो नुस्खा मैं आज आपसे शेयर करने जा रहा हूँ वो बहुत ही नेचुरल है और आयुर्वेदिक है। दोस्तों, इस नुस्खे से आप अपनी पुराने से पुरानी खांसी, जुखाम, नज़ला, गले में खराश और यहाँ तक कि बुखार जैसी बीमारियों को जड़ से ख़त्म करने के लिए इस नुस्खे का जरूर इस्तेमाल करें, इसको जरूर उपयोग करें और ये बहुत ही अच्छा और बढ़िया है। दोस्तों, आपको सिर्फ मार्केट से हमदर्द का जुशांदा लाना है जो सूखा होता है। इसमें बहुत सारी ऐसी जड़ी बूटियां होती हैं, बहुत आकर इकट्ठा रख सकते हैं, या इस पाउच से आपको जितना चाहिए निकाल कर इसको पानी में गर्म कर सकते हैं। ये आपकी पुरानी से पुरानी सर्दी, जुखाम, खांसी, नज़ला और यहाँ तक कि बुखार में भी आपको रिलीफ देगा। ये बहुत ही अच्छा नुस्खा है, इसको आप इस्तेमाल करके देखिए। दोस्तों, हमें कैसे बनाना है वो मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों, हमें एक खाली बाउल लेना है, इसके अंदर हमें जितना हमें चाहिए उतना हमने डाल लेना है। दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा, बढ़िया और नेचुरल उपाय है। इसको यूज़ करना बहुत ही आसान है। आप मार्केट से कफ सिरप लेते हैं, आप मार्केट से काफ़ी सारी मेडिसिन लेते हैं जिनसे 3-3, 4-4 दिन लेने के बाद भी फर्क नहीं पड़ता है। आप इसको 3 दिन रात को सोते हुए आपने सिर्फ इसको जितना आपको चाहिए, यानी कि जैसे आपको ये आपने ले लिया। ये देखिए दोस्तों, इसके अंदर बहुत सारे ऐसे मिनरल्स हैं, ऐसी बहुत सारी जड़ी बूटियाँ हैं जो आपके गले को बिल्कुल अच्छा और बढ़िया बना देंगी। आपकी आवाज़ बिल्कुल अच्छी हो जाएगी। दोस्तों, हमें ये देखिए दोस्तों, ये पुरानी जड़ी बूटियाँ जिससे हमारे पुराने लोग इससे अपना गला साफ करते थे, अपना जुखाम, नज़ला ठीक करते थे। जब अंग्रेजी दवाइयाँ नहीं हुआ करती थी तब इसका इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन आज के नए युग के अंदर इसका इस्तेमाल बहुत कम लोग जानते हैं कि इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है। दोस्तों, आपको इतना ये ले लेना है, करीब 2 चम्मच जितना ले लेना है। इसको कैसे बनाना है वो मैं आपको अभी बता देता हूँ। गैस पर ले जाऊँगा, इसे बनाना बताऊँगा आपको कि इसे कैसे बनाया जाता है, इसको कैसे उबाला जाता है और इसका यूज़ कैसे किया जाता है। दोस्तों, चलते हैं गैस की तरफ और इसको बनाते हैं और इसका यूज़ देखते हैं। दोस्तों, ये रेमेडीज हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। हमने इसको अच्छी तरह उबाल लिया है। अब हमें इसे कैसे यूज़ करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ और इसका कैसे इस्तेमाल करना है। दोस्तों, ये बहुत ही अच्छे टेस्ट की हैं, ये बहुत ही अच्छी रेमेडीज है। दोस्तों, जो जुशांदा है वो बहुत ही पुराना हमदर्द का और बेहतरीन रिजल्ट वाला एक जुशांदा जो पाउडर के रूप में जाना जाता है। इसमें अच्छी खासी जड़ी बूटियाँ होती हैं और अच्छा खासा इसमें मटेरियल होता है जो हमारे गले के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो दोस्तों, हमें सबसे पहले इसका यूज़ कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। हमें एक गिलास के अंदर इसको अच्छी तरह छान लेना है। ये हमें इसको छान लेता हूँ चाय छन्नी से। ये लीजिए दोस्तों, ये छन चुका है। ये हमारा रेमेडीज बनकर तैयार हो चुकी है। दोस्तों, ये देखिए दोस्तों,
ऐसा इसमें कुछ भी नहीं है कि आपको कुछ ऐसा अजीब लगे। ये बहुत ही अच्छा रॉ मटेरियल था जिससे हमने ये बनाया है। ये आपके और आपके परिवार के छोटे बच्चों के गले के लिए बहुत ही अच्छी औषधि है। बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा इसका दोस्तों। अगर आप थोड़ा सा इसमें टेस्ट डालना चाहते हैं तो आप इसमें हनी मिला सकते हैं। अगर ये इतना है हमारा बना हुआ तो इसके अंदर 2 चम्मच हनी मिला लीजिए अपने टेस्ट के अनुसार, और इसका सुबह शाम 2 टाइम आप इस्तेमाल कीजिए, 2-2 चम्मच। छोटा बच्चा है तो 1 चम्मच दे दीजिए, अगर बड़ा है कोई तो उसे 2 चम्मच सुबह शाम ले लीजिए। आपका गला भी साफ हो जाएगा और आपका गले से रिलेटेड किसी भी प्रकार की बीमारियां, गले में दर्द है, जुखाम है, नजला है, खांसी है और तो और बुखार है, वो भी इससे कवर हो जाएगा। आपका बुखार भी ठीक हो जाएगा। दोस्तों धन्यवाद। ये हमारी आज की रेमेडीज, इसको इस्तेमाल करके देखिए, आप खुद ब खुद पाएंगे कि मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। आपको हर मेडिकल स्टोर पर ये पाउच अवेलेबल हो जाएगा, मिल जाएगा। जो हमदर्द कंपनी का है, इसको मार्केट से ले लीजिए। धन्यवाद दोस्तों। बदलते मौसम से आप इसको राहत दिलाने के लिए इस जुशांदे का उपयोग कीजिए, प्रयोग कीजिए और आपको इसका पता चल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों। मिलता हूँ अगली वीडियो में। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, जीवन का गाना गाते रहिए।